नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर दिनेश कुमार आस्था होम्योपैथिक के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आज मैं बताऊंगा सर्दी जुखाम बुखार खांसी की होम्योपैथिक दवा। जुखाम होने के कई कारण हैं, जैसे बारिश में अधिक भीग जाने की वजह से या ओस या ठंड में लग जाने के कारण जुखाम हो जाता है, या अधिक देर भीगे कपड़े पहने रहने से जुखाम हो जाता है, या अचानक आपको पसीना हुआ हो और अचानक हवा लग जाए, वो पसीना दब जाए तो आपको सर्दी जुखाम बुखार खांसी की समस्या हो। सर्दी जुखाम के लक्षण हैं जैसे शरीर में सुस्ती, बदन में अंगड़ाई और इस तरह से आंखें लाल हो जाना है, छींकें अधिक आती है, सिर भारीपन हो जाता है, खांसी आती है, बुखार हो जाता है। मैं होम्योपैथिक दवाओं का कॉम्बिनेशन बता रहा हूँ, आप इस दवा को नोट कर। पहली दवा है एकोनाइट, 30 पोटेंसी में आप लें, 30 पोटेंसी। इसको आप 5 बूंद सुबह, 5 बूंद दोपहर, 5 बूंद शाम को 3 बार लें। इससे आपको पहली अवस्था में सर्दी जुखाम में राहत मिलेगी। और इसकी अगली दवा है आर्सेनिक एल्बम, यह भी 30 पोटेंसी में, 30 पोटेंसी में आप इसको भी इस्तेमाल करें। 5 बूंद सुबह, 5 बूंद दोपहर में, 5 बूंद शाम को। और इसी तरह इसकी तीसरी दवा है हिपरसल्फ, इसको आप 200 पोटेंसी में लाएँ और इसको भी आप सुबह 5 बूंद, दोपहर में 5 बूंद और शाम को भी 5 बूंद, तीनों टाइम 5-5 बूंद तीनों दवाओं को लेनी है। और इसकी एक और दवा है बायो कॉम्बिनेशन 6, जिसमें 5 दवाओं का कॉम्बिनेशन है। उसमें पहली दवा है फेरम फास्फोरिकम 3x, और उसमें दूसरी दवा का कॉम्बिनेशन है काली म्यूर कम 3x, और उसमें तीसरी दवा की कॉम्बिनेशन है नेट्रम सल्फ्यूरिकम 3x, और उसमें चौथी दवा है नेट्रम म्यूरकम, और उसमें 5वीं दवा है मैग्नीशियम फास्फोरिकम। इन 3x में है। और इन सब दवाओं का कॉम्बिनेशन बना करके बायो कॉम्बिनेशन नंबर 6 इसको बनाया गया है, जो यह सर्दी जुखाम बुखार खांसी के लिए बहुत बेहतरीन दवा है। आप इसको भी लेकर आएँ। इसमें से 4-4 गोली सुबह, 4 गोली दोपहर में, 4 गोली शाम को गर्म पानी से इसको इस्तेमाल करें और आपको सर्दी जुखाम बुखार खांसी बिल्कुल पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। और अगर आपको और कोई समस्या है तो हमें कमेंट करें, मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा। नमस्कार।